देखिए ये सैमसंग J2 है। आज हम इसका चार्जिंग पिन बनाएंगे। ये चार्जिंग नहीं हो रहा है, नया डालेंगे। अब किस तरह से कितना फास्ट और बेहतर और कंपनी जैसा फिनिश चार्जिंग बने, उस हिसाब से हम बताएंगे। ये फ़ोन को पहले सेपरेटर पे रख कर हीटिंग करेंगे तो ही ये फ़ोन खुलेगा। तो ये हम बॉडी अभी खोल रहे हैं। ये इसको पहले हीटिंग करना पड़ता है। हीटिंग करने के बाद ये आगे से ही खुलता है। बॉडी खुलने के बाद फिर मदरबोर्ड पर 2 स्क्रू लगे होंगे। स्क्रू को खोलना होगा स्क्रूड्राइवर से। ये खुल गया है। देखिए ये सॉकेट देखिए कितना सड़ गया है। सड़ने की वजह से ये चार्जिंग नहीं ले रहा है। अभी इसको हम नया डालेंगे। अभी इसको हम ये पेस्ट लगाएंगे। पहले पेस्ट लगाने के बाद इसको हीट करेंगे। और ये ध्यान देना है कि हीट करते समय सिर्फ सॉकेट पे हीट देना है, सर्किट पे नहीं हीट देना है। अगर सर्किट पे हीट देंगे तो माइक ख़राब हो सकता है या फिर कंपोनेंट उड़ सकते हैं। इसलिए ज़्यादातर जो चीज़ ख़राब हो उसी पे हीट करें, जिससे अदर कुछ नुकसान नहीं होगा। सॉकेट पे हीट देंगे और थोड़ी देर में निकल जाएगा। फिर अगर सूख जाता है तो वापस पेस्ट डाल सकते हैं। जितना ज़्यादा पेस्ट डालेंगे उतना ज़्यादा स्मूथ काम करेगा, चाहे वो सोल्डिंग करते समय या सॉकेट वॉकेट निकालते समय। इससे काम स्मूथ होता है। ये हीटिंग हो रही है, ये निकलेगा। देखिए सॉकेट निकल गया है। अभी इसको पहले पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लगाने के बाद उसको डिसोल्डर लेंगे। डिसोल्डर से आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे खींचना है, प्रेशर नहीं देना है, शांति से एकदम, तो ही निकलेगा। पहले सोल्डिंग से थोड़ा सोल्डिंग वायर और चढ़ा दें, जिससे नरम हो जाए तो आसानी से डिसोल्डर वायर से खींच सके। डिसोल्डर वायर से भी लूज़ हो जाएगा तो भी डिसोल्डर वायर से खींचेंगे। इतना हो गया। अब डिसोल्डर ये लगाए हमने। अब रखे रहना है, रख के थोड़ा आगे पीछे घिसते रहिए। सोल्डिंग वायर सब धीरे धीरे रिमूव हो जाएगा तो लेग क्लियर हो जाएंगी। इसमें भी एक लेग सड़ गया है, उसको भी ब्लेड मार के सफ़ा करने के बाद फिर से क्लीनिंग करेंगे। यहाँ होल क्लीन हो गया है। अभी इसको थिनर से साफ़ करेंगे। थिनर से साफ़ होने के बाद आगे बताते हैं। अच्छी तरह से क्लीन करना है। जब तक व्यवस्थित सफ़ा नहीं होगा तब तक सॉकेट व्यवस्थित बैठेगा नहीं। क्लीनिंग हो गई है। अभी वापस पेस्ट देंगे। वहाँ पे एक लेग सड़ गया है तो ब्लेड से खरोच के बराबर लेग किया जा रहा है, तो वहाँ खरोच दिया गया है। अभी उस पर पेस्ट चढ़ा रहे हैं। पेस्ट चढ़ाने के बाद सोल्डरिंग कर रहे हैं। सोल्डरिंग करने से वहाँ पे जो जंग लगा हुआ लेग था बराबर हो गया। इसके बाद यहाँ लेग क्लीन होने के बाद आपको जूम करके दिखाते हैं क्लियर हुआ कि नहीं। ये देखिए ये पूरा फुल क्लीन हो गया है। अब इस पर हम पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लगाने के बाद अब सॉकेट लेंगे, नया सॉकेट, और उस पर सोल्डिंग करेंगे। पहले सॉकेट पे सोल्ड करने से है कि मदरबोर्ड में अच्छी तरह से पकड़ेगा।
अब ये सॉकेट ले लिए हैं, सॉकेट पे पेस्ट मारने के बाद सोल्डिंग वायर कोटिंग करना है। इसमें कोटिंग होने के बाद सॉकेट को मदरबोर्ड में लगाएंगे। अब पेस्ट दोबारा से लगाने से पहले दोबारा से सॉकेट में भी पेस्ट लगाना है और मदरबोर्ड पे भी पेस्ट लगाना है, जिससे आसान से आसान काम हो सके। पेस्ट का काम ये होता है कि इसको लगाने से स्मूथ काम होता है, आजू बाजू में चिपकता नहीं है। तो इसके बाद हम इस पर लगा दिए हैं और सोल्डिंग वायर लेंगे, पेस्ट मारने के बाद सोल्डिंग करेंगे। ये पेस्ट ले ही लिया, अभी ये सोल्डिंग कर रहे हैं। सोल्डिंग करने से देखिए व्यवस्थित पकड़ लेंगे। और ये आगे दिखा रहे हैं। और पहले कभी भी सॉकेट लगाने से पहले जो लेग की सप्लाई पहले उसको ही सोल्डिंग करें। सोल्डिंग करने के बाद ही पीछे का जो 4 लेग का 2 लेग का जो सपोर्ट के लिए जो लेग दिया रहता है उसको बाद में ही सोल्डिंग करें। अगर आप उसको पहले सोल्डिंग करेंगे ना तो आपका जो मेन सप्लाई वाला लेग है ना वो प्रॉपर पकड़ेगा नहीं, आना तिरछा हो जाएगा। इसीलिए कभी भी सॉकेट बैठाने से पहले लेग वाली सप्लाई को ही सोल्डिंग मारनी है, उसके बाद ही सपोर्ट वाली लेग पे सोल्डिंग करनी है, जिससे एकदम परफेक्ट और फिनिश सॉकेट बैठ सके और व्यवस्थित फिर चलेगी। यहाँ पे लग गया। अब हम आपको क्लीन करके पूरा दिखा रहे हैं। देखिए पूरा व्यवस्थित लग गया है, तो आपको थोड़ा क्लियर करके दिखाएंगे। ये पेस्ट लगा रहे हैं, देखिए। बस अब इसको वापस क्लीन करते हैं। ये तो बराबर क्लीन हुआ नहीं है, ये क्लीन कर रहे हैं। जितना ज़्यादा पेस्ट यूज करेंगे उतना काम में फिनिशिंग आएगी। ये सोल्डिंग हो रहा है बराबर। इसके बाद ये हो गया है। अब यहाँ पे थोड़ा थिनर से सर्विस कर देंगे। सर्विस करके आपको क्लियर दिखाते हैं व्यवस्थित बैठा है कि नहीं। देखिए पूरा क्लियर बैठ गया है व्यवस्थित। और अब इसका देखिए वोल्टेज भी आ रहा है 4.95। यहाँ बैटरी कनेक्टर पे 4.20 आ रहा है वोल्टेज। अब हम इसको फिटिंग करके आपको चेक करके दिखा देते हैं ये चार्जिंग शो हो रहा है कि नहीं। कस्टमर ने दिया है मोबाइल, लेकिन उसके पास बैटरी नहीं थी, हमने चार्जिंग बना दिया है। चार्जिंग बनाने पर हम मीटर से लगा कर, मीटर मोबाइल में लगा कर चालू कर चेक करके दिखा देते हैं आपको। हम पहले फिटिंग कर लेते हैं अच्छी तरह से। ये लगा दिया हमने और ये आपस में बेल्ट लगा दे रहे हैं। और वापस 2 स्क्रू बचा है। ये स्क्रू एक ऊपर लगेगा स्क्रू और एक स्क्रू नीचे लगेगा चार्जिंग सॉकेट के पास में। और देखिए अभी इसको ये बटन लगा दिए हैं। और उसके बाद देखिए और ऊपर से ही लगाना है सर्किट, तो एक ही बार में व्यवस्थित बैठ जाएगा। लग गया है। अब इसको यहाँ मीटर से पिन लगा कर आपको चार्जिंग दिखा देते हैं। लग गया है। ये हमने मीटर लगा दिया है। अब हम आपको चार्जिंग लगा के दिखाते हैं, मीटर भी दिखाते हैं। मीटर में जैसे चार्जिंग उठाएगा मीटर कांटा डाउन हो जाएगा। ये चार्जिंग लगा दिया, कांटा डाउन हो गया, अप हुआ, फिर से डाउन हो गया। अब यहाँ चार्जिंग शो करेगा। देखिए ये चार्जिंग चालू हो गया है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।